أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد دين الإسلام دين توحيد ہے اور اسلام کا نظام عبادات ایک ایک عبادت اللہ کی توحید کی طرف انسان کو دعوت دیتی ہے وہ عبادت چھوٹی ہو وہ بڑی ہو جب اس پہ غور کیا جائے اس کے تقاضوں پہ غور کیا جائے اس کے دروس اور اس کی دعوت پہ غور کیا جائے تو ہر عبادت ایک اللہ کی وحدانیت کی کھلی ہوئی دلیل ہے نماز ہم دن میں 5 مرتبہ پڑھتے ہیں لیکن یہ نماز یہ عبادت اس کا ایک ایک عمل مالک کی وحدانیت کی گواہی دے رہا ہے نماز سے پہلے مسلمانوں کو اذان دے کر اکٹھا کیا جاتا ہے یہ اذان کیا ہے لا الہ الا اللہ پر ختم ہوتی ہے مالک کی وحدانیت کا اعلان ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ کی کبریائی اشہد ان لا الہ الا اللہ مالک کی الوہیت کی گواہی نماز کے اندر قیام اللہ کے لیے رکوع اللہ کے لیے سجدہ اللہ کے لیے یہ رکوع یہ سجدہ
یہ قیام، اپنی پیشانی کو خاک پہ رکھنا، یہ تمام عمل انسان کو سبق دے رہے ہیں کہ الہ صرف ایک اللہ ہے۔ روزے کی عبادت، انسان حلال چیز ہے نہیں کھاتا، پرہیز کرتا ہے، کمرے کے اندر چھپا ہوا بیٹھا، اس کے پاس کھانے کی تمام چیزیں ہیں، لیکن کوئی ہے جو اس کو روک رہا ہے اس کھانے اور پینے اور اپنی بیوی سے ہم بستری کرنے سے؟ کیا چیز روک رہی ہے؟ وہ ایک اللہ پر ایمان ہے۔ یہ روزہ اللہ کی توحید کی طرف ہمیں دعوت دیتا ہے۔ اسی طرح ایک عبادت جس کا وقت قریب سے قریب تر ہوتا جا رہا ہے، وہ حج کی عبادت ہے۔ اللہ ہم سب کو اپنے گھر کا بار بار حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بار بار حج اور عمرہ کرو، حج اور عمرے میں تتعب کرو، متعبیت کرو، بار بار حج اور عمرہ کرو۔ اس کے دو فائدے ہوں گے۔ سب سے پہلا فائدہ، اللہ عز و جل بار بار حج اور عمرہ کرنے والوں کے گناہوں کو معاف کر دیتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک عمرہ اور دوسرا عمرہ، یہ اپنے درمیان میں جتنے گناہ ہو جاتے ہیں انسان سے، اللہ اس عمرے کو دوسرے عمرے تک کے لیے کفارہ بنا دیتا ہے۔ اور دوسرا فائدہ کہ بار بار حج اور عمرہ کرنے سے مالک تمہاری غربت اور فقیری کو ختم کر دے گا۔ بظاہر تو عمرہ کرنے پہ 170 ریال لگتے ہیں، حج کرنے پر 1500 ریال لگتے ہیں، لیکن اللہ کا وعدہ ہے جو انسان بار بار حج اور عمرہ کرتا ہے، مالک نہ اس پر گناہ باقی رہنے دیتا ہے، نہ اس کی غربت کو غربت رہنے دیتا ہے، بلکہ اس کو اپنی رحمت سے، اپنے فضل سے غنی کر دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص حج کرتا ہے، حج مبرور، لیس لہ جزاء الا الجنہ، جو مبرور حج کر لے، جس کے حج کو مالک قبول کر لے، اس کی جزا صرف اللہ کی جنت ہے۔ جو حج کرتا ہے، ایمان عقیدہ توحید کی سلامتی ہے، پھر اس حج کے اندر جھگڑا لڑائی نہیں کرتا، برے گندے خیالات اس میں نہیں لاتا، اس طرح کے اعمال نہیں کرتا جو اس کے حج کو فاسد کر دیں، وہ حج اللہ قبول کر لے، پھر اس حاجی کی شان یہ بن جاتی ہے، رجع کیوم ولدتہ امہ، وہ ایسے لوٹتا ہے جیسے آج اپنی ماں کے پیٹ سے نکلا ہے، اس کے ذمے کوئی گناہ باقی نہیں رہتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حج کا قافلہ لے کر جا رہے، اور ایک صحابی اپنی سواری سے گرتا ہے، اس کی گردن کی ہڈی ٹوٹتی ہے، فوت ہو جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کو احرام کی دو چادروں میں دفن کر دو، اس کے سر کو نہ ڈھانپو، اس کو خوشبو نہ لگاؤ، اس کو ایسے ہی دفن کر دو، کیونکہ قیامت کے دن یہ آئے گا وہو ملبین، اور اپنی زبان سے لبیک اللہم لبیک ترانہ گاتا ہوا آئے گا۔ لیکن یہ حج آپ کو اور مجھے کیا سبق دیتا ہے؟ اس حج سے میں اور آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا دروس ملتے ہیں؟ حج تو ہم کر لیتے ہیں، لیکن اس حج سے ہمیں ملتا کیا ہے؟ اس حج کا درس کیا ہے؟ اس حج کا نچوڑ کیا ہے؟ یہ حج بندے کو سمجھاتا اور سکھاتا کیا ہے؟ اس حج کی سب سے پہلی دعوت لا الہ الا اللہ کی دعوت، یہ اللہ کی توحید کی دعوت دیتا ہے۔ انسان اپنے گھر سے نکلتا ہے، میقات پر پہنچتا ہے، کسی نے تھری پیس سوٹ پہنا ہوا، کسی غریب نے معمولی کپڑے پہنے ہوئے، کوئی بادشاہ ہے، کوئی امیر ہے، کوئی وزیر ہے، کوئی فقیر ہے، لیکن میقات پر آ کر، دنیا کے اندر بھلے کوئی بادشاہ ہے، میقات پر آ کر ساری دنیا والے سارے اس اللہ کے در کے منگتے بن جاتے۔ دو چادروں کے اندر فقیروں کی طرح لباس پہن کر اللہ کے سامنے اپنی عاجزی اور انکساری کا اعلان کرتے ہیں، آپ کا یہ عمل آپ کو سمجھا رہا ہے دنیا میں کوئی آدمی کتنا ہی بڑا ہو جائے، لیکن یاد کرو پوری دنیا فقیر ہے اور داتا فقط عرش والا اللہ ہے۔
आपने एहराम बांधा, हज के अमाल में दाखिल होने की नीयत की, अब क्या हुक्म है आपको कि तलबिया कहिए, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, अल्लाह मैं हाजिर हूं, मेरे गुनाहों के अंबार हैं, मैं उन गुनाहों को लेकर तुझसे माफी का सवाल करने के लिए आया हूं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, मैं हाजिर हूं। किस ईमान के साथ, किस अकीदे के साथ, किस दावत के साथ, किस सोच और फिक्र के साथ, ला शरीक लक, अल्लाह मैं गवाही देता हूं तेरा कोई शरीक नहीं, ना ईसा तेरा बेटा है, ना उज़ैर तेरा बेटा है, ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे नूर में से नूर है, ला शरीक लक, ना तेरी जात में कोई शरीक, ना तेरी सिफात में कोई शरीक, ना तेरी इबादत में कोई शरीक, तू तमाम शरीकों से पाक है, वहदहू ला शरीक है। वहां से चलते हैं आप तलबिया कहते हुए बैतुल्लाह में आते हैं। इस तलबिये को याद कीजिए, इस लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक के सबक को याद कीजिए। हर वो भाई इसको अपने दिल में उतारे जो अपनी मस्जिद में जाता है और अजान से पहले यह आवाज देता है या सुनता है, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरुम मिन नूरिल्लाह, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नूर का टुकड़ा है। अगर आप इसी अकीदे पर बाकी रहे तो हज ने आपको क्या दिया, हज में तो आपने गवाही दी थी लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं, तेरा कोई साची नहीं, तेरी जात के अंदर से ना लम यलिद वलम युलद, ना तू किसी में से निकला, ना कोई तुझ में से निकला, ना तू किसी का बाप, ना कोई तेरा बेटा। लेकिन आप अपने इंडिया पाकिस्तान में वापस जाकर अपनी मस्जिद में आवाज लगाते हो, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरुम मिन नूरिल्लाह, के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नूर का टुकड़ा है, अल्लाह के नूर का जुज है। वो जाकिर कहता है, तोबा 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 अली नू खुदा अखने हा, ना खुदा ना खुदा तो जुदा अखने हा, हम अली को ना खुदा कहते हैं और ना ही खुदा से जुदा कहते हैं, यानी वो खुदा भी नहीं है और खुदा से जुदा भी नहीं है, फिर क्या है भाई। वो अल्लाह तो वो है, आपने हज में इकरार किया लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, मालिक तेरा कोई साजी नहीं, अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं, अल्लाह तेरा कोई साथी नहीं, ना मोहम्मद तेरे नूर का टुकड़ा है, ना ईसा तेरा बेटा है, ना उज़ैर तेरा बेटा है, ना अली तुझ में से निकला है। तमाम अकीदे शिर्किया अकीदे हैं। हज करते वक्त अल्लाह मालिक सबसे पहले मीकात पर एहराम बांधते ही जो सबक आपको दे रहा है वो ला इलाहा इल्लल्लाह का सबक है। आप बैतुल्लाह में दाखिल होते हैं, आपका यह सफर सवाब की नीयत से, गुनाहों की माफियों की नीयत से बैतुल्लाह का सफर है। यह आपको क्या सबक देता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तीन जगह का सफर सवाब के इरादे से हो सकता है। वो तीन जगह कौन सी हैं, याद है आपको? एक तो अजमेर शरीफ का दरबार, एक लाहौर में हजवेरी साहब का, और एक मुल्तान में शाह शम्स तबरेज का। इन तीन जगह पे सवाब के लिए जा सकते हैं? नहीं। रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया तीन जगह के अलावा सवाब की नियत से सफर करना हराम है, और वो तीन जगह कौन सी हैं? बैतुल्लाह, बैतुल मकदस और मस्जिद रसूल अलैहि सलातु वस्सलाम। आप बैतुल्लाह की तरफ चल रहे हैं, ये आपको सबक दे रहा है, ये आपको समझा रहा है, जैसे तुम अल्लाह के घर के लिए, अल्लाह के घर के हज के लिए और ज़ियारत के लिए, तवाफ के लिए आ रहे हो, सवाब की उम्मीद है, गुनाहों की माफी की उम्मीद है, रिज़क का सवाल है, बीमारियों से शिफा का सवाल है, मुश्किलात के हल करने का सवाल है। अब इस तरह की नीयत लेकर, सवाब की इरादा लेकर किसी के दर पे हाजिरी नहीं हो सकती। आप बैतुल्लाह में आए, आपने बैतुल्लाह का तवाफ किया, हजरे अस्वद को चूमा, कि हजरे अस्वद उमर इब्ने खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु वर्दा जब इसके सामने आते हैं तो रुक जाते हैं, कहते हैं जानता हूं तू एक पत्थर है, ना तेरे हाथ में नफा है ना नुकसान है, चूमता क्यों हूं? इसलिए कि मैंने अपने आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चूमते हुए देखा। तेरे चूमने में कोई कमाल नहीं है कि तुझे चूमने से कोई नफा होगा, नुकसान होगा, शिफा होगी, इसलिए चूम रहा हूं कि यह सुन्नत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बैतुल्लाह का तवाफ किया। ये बैतुल्लाह का तवाफ आपको क्या समझाता है? इस बैतुल्लाह के तवाफ का तकाजा क्या है? ये बैतुल्लाह का तवाफ आपको दरस क्या दे रहा है? ऐ बैतुल्लाह का तवाफ करने वाले, जब तूने हज के अंदर अल्लाह के घर का तवाफ किया, हजरे अस्वद को चूमा, अब तेरे लिए सबक है कि बैतुल्लाह के अलावा किसी और जगह का तवाफ अल्लाह से सवाब की उम्मीद रखते हुए, इबादत के तौर पे, नेकी के इरादे से नहीं किया जा सकता। बैतुल्लाह का तवाफ आपने किया और अब आप जाकर किसी बाबे की कब्र का भी तवाफ कर ले तो आपका यह हज आपको फायदा ना देगा। आपने हजरे अस्वद को चूमा और हजरे अस्वद को चूमने के बाद जब इंडिया गए अजमेर वाले बाबा के पास, तो उसके दरबार के शुरू होते ही पहले दहलीज को चूमकर आगे बढ़े, तो इस हज ने आपको क्या सबक दिया? गौर कीजिए, ये छोटी छोटी बातें हैं लेकिन ये ईमान और अकीदे का मसला है। अगर इस पे गौर ना किया हो सकता है ये हमारी सारी इबादत हमारे मुंह पर मार दी जाए। बैतुल्लाह का तवाफ करने के बाद आप जमजम पीते हैं, तबर्रुक है ना, बोतलें भर भर के इंडिया पाकिस्तान जाती है ना, और ये वो पानी है कि मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मा उज़मज़म लिमा शुरिब लहू। जमजम पीते हुए तुम जो भी अल्लाह से मांगोगे अल्लाह तुम्हें अता कर देगा। जमजम पीते हुए तुम जो दुआ अल्लाह से मांगोगे अल्लाह मालिक तुम्हारी दुआ को कबूल कर लेगा। अब आपने जमजम पिया और उसको बोतल भर के घर भी ले गए, और फिर जब इंडिया पाकिस्तान में किसी बाबा जी की कब्र पर गए तो वहां से भी अरके गुलाब की बोतल भर के घर ले आए कि बाबा के कब्र का अरके गुलाब ये धोवन है, इसके पीने से सारे मामला ठीक हो जाएंगे। तो इस हज ने आपको क्या दिया? इस हज से आपने क्या सबक लिया? इस हज ने आपके अंदर तोड़फोड़ नहीं की, इनकलाब बर्पा नहीं किया। आपने इसको बतौर आदत अदा किया है, इबादत नहीं। अगर ये बतौर इबादत अदा करते तो हर वो अमल जो अब अल्लाह की इबादत बन चुका है वो कभी गैर अल्लाह के लिए अदा नहीं हो सकता। आपने हजरे अस्वद को चूमा, बैतुल्लाह का तवाफ किया, जमजम को पिया, सफा और मरवा के दरमियान दौड़ लगाई, सई की, ये तमाम इबादत है। ये अमाल आप और मैं करते हैं, अल्लाह इन अमाल को कबूल फरमाए। लेकिन याद कीजिए, सफा और मरवा के दरमियान दौड़ लगाने वाले मुसलमान, ये दौड़ हम क्यों लगा रहे हैं कि अल्लाह की एक बंदी इस जगह पर दौड़ी थी अपने बेटे के प्यास का सामान करने के लिए, अल्लाह को उसकी अदा इतनी पसंद आई कि रहती दुनिया तक उसको दीन बना दिया। और यही अमल अगर हम कब्रों पे जाकर करें, बाबा जी की बैठक से लेकर बाबा जी की कब्र तक दौड़े लगती हैं या नहीं लगती? पूरा हज जो अल्लाह की तौहीद की हमें दावत देता है, हमने उस पूरे हज के मुकाबले पर, उस पूरे हज के तरीके कार पर अपने बुजुर्गों की खबरों पर सारे वही अमल करने शुरू कर दिए। सफा मरवा करने के बाद बाल कटवाए जाते हैं या नहीं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की ना, दो मर्तबा आपने दुआ की उनके लिए जिन्होंने अपने सर को बिल्कुल साफ किया, अल्लाह उन पर रहम फरमा, अल्लाह उन पर रहम फरमा, और एक मरतबा दुआ की उसके लिए जिसने अपने बालों को कैंची से काटा। अब ये अमल इबादत है या नहीं? ये बाल किसके लिए कटवा रहे हैं? अल्लाह को राजी करने के लिए। ये तमाम अमाल हज के किए जा रहे हैं। क्या ख्याल है जब हमारे इलाके में बाबा जी का उर्स लगता है तो उसके दरबार पर आने वाले अपने बच्चों की पूरे सर की टिंड करवा के एक चुटिया छोड़ते हैं या नहीं छोड़ते? देखे हैं आपने? मैं गलत तो नहीं कह रहा? वो लट शाह देखा है ना, जिसकी एक लट लटकी हुई होती है। ये क्या है? ये बाबा जी के नाम पर है।
हमारी औलाद नहीं होती थी, हमने बाबा जी से आकर दुआ की, हमारी औलाद हो गई। उसके बाद अब हर साल हम अपने बच्चे को लाते हैं, वो पूरे बालों की टिंड कर देता है लेकिन एक चुटिया बाबा के नाम पे छोड़ देते हैं। ये बाल कटवाना तो हज के अंदर अल्लाह की इबादत में से एक अमल था, वही अमल हम आज कब्रों पर कर रहे हैं। मेरी बातों से नाराज ना हो, गौर कीजिए, ठंडे दिल के साथ सोचिए, क्या वाकई हम अल्लाह की इबादत वाले एक एक काम को अपने बाबाओं और बुजुर्गों के नाम पे नहीं कर रहे? आप इस हज से क्या समझ रहे हैं, क्या सीख रहे हैं? ये पहला सवाल है। ये हज आपको क्या दे रहा है? ये पहला सवाल है। आपने सफा मरवा कर लिया, अब 8 तारीख को आप मीना में गए, आपने नमाजों को उनके वक्तों पर अदा किया लेकिन कसर करके। क्यों? गौर कीजिए, क्यों? इसलिए कि ये सुन्नत मुहम्मद रसूलुल्लाह है, ये अमल सुन्नत मुहम्मद रसूलुल्लाह है। जोहर की नमाज, असर की नमाज, मगरिब की नमाज, ईशा की नमाज अपने अपने वक्तों पे, लेकिन कसर पड़ी जा रही है, ये अमल सुन्नत मुहम्मद रसूलुल्लाह। और हज का सबक है, हज का सबक है कि हमने हर वो काम करना है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हो। तो क्या ख्याल है, जिंदगी के बाकी दिनों के अंदर भी ऐसे ही करना चाहिए या नहीं? सोचिए जरा अपने दिल पे, गौर कीजिए। अल्लाह सबसे पहले कहने वाले को सोचने की तौफीक दे, दिन में वो कितने अमल हैं जो हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के खिलाफ करते हैं। ये हज मुझे और आपको सबक दे रहा है कि इबादत अल्लाह की करनी है और तरीका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेना है। आप मीना के अंदर अपने अपने वक्तों पे नमाज अदा कर रहे हैं लेकिन कसर नमाज अदा कर रहे हैं। क्यों? इसलिए कि ये सुन्नत मुहम्मद रसूलुल्लाह है। 9 तारीख को आप अरफा की तरफ जाते हैं और अरफा के बारे में रसूलुल्लाह सल्लम फरमाते हैं कि हज तो नाम ही अरफा का है, हज नाम ही अरफा का है। इस दिन अल्लाह अज़्ज़ा वजल फरिश्तों से सवाल करता है, ऐ मेरे फरिश्तों, ये लोग कहां कहां से आए हैं, ये कितनी दूर दूर से इकट्ठे होने वाले, ये क्या मांगते हैं, इनका सवाल क्या है, इनकी डिमांड क्या है? फरिश्तों को गवाह बनाकर मालिक कहता है, मेरे फरिश्तों, मैंने इन सब के गुनाहों को माफ फरमा दिया। रसूलुल्लाह सल्लम फरमाते हैं, शैतान उस दिन अपने सर में खाक डालता हुआ, हवा खारिज करता हुआ दौड़ता है कि मैंने इन बंदों को गुमराह करने के लिए कितने पापड़ बेले और अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने एक लम्हे के अंदर सबके गुनाहों को माफ कर दिया। ये अरफा के दिन, आइए जरा इस अरफा के दिन से कुछ सीखें, कुछ समझें। रसूलुल्लाह सल्लम फरमाते हैं, सबसे अफ़वल दुआ, सबसे अफ़वल कलीमात जो मैंने कहे और मुझसे पहले गुजर जाने वाले नबियों ने कहे अरफा के दिन, वो क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द यहयी व युमीत व हुवा हय्युन ला यमूत बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर। अरफा के दिन सबसे बेहतरीन दुआ जो अल्लाह के नबी ने की और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले बाकी तमाम अंबिया ने की, ये पूरी दुआ मनहज है, ये पूरी दुआ रास्ता है, ये पूरी दुआ दावत है, ये पूरी दुआ आपको और मुझे फिक्र देती है और वो फिक्र अल्लाह की तौहीद की फिक्र है। पूरी दुआ अल्लाह की सिफात, अल्लाह की तौहीद, अकीदे की बे खुली हुई किताब है। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई इला नहीं, अल्लाह के अलावा कोई मुश्किल कुशा नहीं, अल्लाह के अलावा कोई हाजत रवा नहीं, अल्लाह के अलावा कोई औलाद देने वाला नहीं, अल्लाह के अलावा कोई कानून साज नहीं, अल्लाह के अलावा कोई शहनशाह नहीं, कोई हाकिम नहीं, कोई ऐसा नहीं जिसका कानून इस धरती पर चल सके। ला इलाहा इल्लल्लाह, ये एक अल्लाह है। अच्छा, है कितने? एक तरफ से आवाज आती है, ली खमसा उत्फी बिहा हर अल वबा मुस्तफा मुर्तफा व बनैहुमा वल फातिमा। हमारे मुश्किल कुशा पंज तन पाक हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अली, हसन, हुसैन, फातिमा, ये पंज तन पाक मिलकर हमारी मुश्किल कुशाई करते हैं।
एक तरफ से आवाज आती है नहीं नहीं साडा अब्दुल कादिर कादिर है, सानू होर किसे दी लोड़ नहीं। पीर अब्दुल कादिर जिलानी वो खुद हर काम करने पे कादिर है, अब हमें किसी और की जरूरत नहीं। एक तरफ से आवाज आती है खुदा के पल्ले में सिवाय वहदानियत के क्या रखा है, जो लेना है वो ले लेंगे दरे मुस्तफा से। अब आइए मेरा मालिक अपने रसूल की जुबान से अरफा के दिन जो दुआ निकलवा रहे हैं वो क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु। अल्लाह कितने हैं, वहदहु, ना ईसा उसका बेटा, ना उजैर उसका बेटा, ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके नूर में से नूर, ना पंचतन पाक मुश्किल कुशा, ना अली मुश्किल कुशा, ना वली मुश्किल कुशा, ना नबी मुश्किल कुशा, वहदहु अल्लाह एक है, ला शरीक लहु। अल्लाह ने आसमान पैदा किया तो कोई बाबा जी साथ था, अल्लाह ने जमीन पैदा की कोई पीर साहब साथ थे हैं। कहते हैं कि जब हजरत अली को गुस्सा आया, मरहब से जंग हुई, दोनों ने तलवार मारी, तलवार पहली जमीन को चीर गई, दूसरी जमीन को चीर गई, तीसरी को चीर गई, चौथी को चीर गई, पांचवी को चीर गई, छठी को चीर गई। तलवार थी या हाइड्रोजन बम था? अब नऊज़ु बिल्ला नकले कुफर, कुफर नबाशिज। हमारे शिया हजरात का यह अकीदा है कि वो अली मुश्किल कुशा की तलवार चलती जा रही थी और छठी जमीन को जब चीरा तो नऊज़ु बिल्ला थुम्मा नऊज़ु बिल्ला, अल्लाह भी डर गया कि कहीं ये तलवार चलते चलते, क्योंकि उन लोगों का अकीदा है कि ये जमीनें एक बैल के सींग पर है, सुना है नहीं सुना, बैल के सींग पर है, और जब बैल अपने सींग पे थक जाता है दूसरे सींग पे करने के लिए, जमीन को दूसरे सींग पे करता है तो जमीन पे जलजला तब आता है। अल्लाह ने कहा जिब्राइल भाग कर जाओ, अली मुश्किल कुशा की तलवार के नीचे अपना पर रखो, तब कहीं जाकर यह ठंडी होगी। अली ने जिब्राइल ने पर रखा, आधा पर कट गया, फिर जाकर बचत हुई। मालिक का तो ऐलान है ला शरीक लहू, ना अल्लाह ने जमीन पैदा जब की थी उस वक्त भी उसका कोई साजी साथी शरीक ना था, आसमान बनाया कोई शरीक ना था, जन्नत बनाई कोई शरीक ना था, जहन्नम बनाई कोई शरीक ना था, इंसान जिन हैवान दरख्त चरिंदे परिंदे चरिंदे सबको पैदा किया, ला शरीक लहू, ना उसकी जात में शरीक है, ना उसकी सिफात में शरीक है, ना उसकी इबादत में शरीक है। ये अरफे के दिन का सबक याद कीजिए, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्क। शहंशाह कौन है, हुकूमत किसकी है, जो चाहे कानून साजी करे, जो चाहे कानून बनाए, ये इख्तियार किसको है? हमारे यहां भी है ना, ये पार्लियामेंट है, ये दस्तूर साज असेंबली है, दस्तूर बनाती है, कानून बनाती है। अरे जालिमो लहुल मुल्क, कानून बनाना रब के इख्तियार में है, हमारे जिम्मे तो उस पर अमल करना है, हमारे जिम्मे कानून बनाना, हमारे जिम्मे तो उस पर अमल करना है। कानून तो दस्तूर कुरान और हदीस की शक्ल में मालिक ने उतार दिया और उसकी ऐसे निगरानी की मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं मैं आज के बाद शहद नहीं खाऊंगा। पढ़ा है ये किस्सा या नहीं पढ़ा? अल्लाह अकबर, मैं आज के बाद शहद, ये कहा कि शहद हराम हो गया, तुम भी ना खाना, हराम तो नहीं कहा ना, अपनी जात के बारे में कहा मैं आइंदा नहीं खाऊंगा। अर्श वाले को ये भी बर्दाश्त ना हुआ, कहिया अय्युहन नबी लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक, उस चीज को आप हराम करने वाले कौन होते हैं जिसको अल्लाह ने हलाल किया, आप कौन है उसको हराम करने वाले जिसको अल्लाह ने हलाल किया है। जब तबी मर्दात अज़वाजिक, बीवियों की रजामंदी चाहते हो या रब की रजामंदी चाहते हो, ये अल्लाह ऐसा शहंशाह है, उसका कानून ऐसा अजीम है कि उसमें तब्दीली का इख्तियार आम इंसानों को तो दूर की बात है, वक्त के नबी को भी नहीं होता। मालिक ऐलान फरमाता है, कुरान हकीम है सूरत कहफ की,
आयात है, वलो معذره سوره كهف में नहीं बल्कि 29वें पारे में ये आयत है, वलो تقول علينا بعد الاقاويل لاخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من احد عنه حاجزين. अगर मेरा नबी अपनी तरफ से हमारे जिम्मे कोई बात लगाए, हम दाएं हाथ से पकड़ के इसकी शहरत को काट दें, तुम में से कोई उसको छुड़ा भी ना सके, क्योंकि कानून साज, कानून उतारने वाला अल्लाह, आपके और मेरे जिम्मे रब के उतारे हुए कानून पर अमल करना. ला शरीक लहू लहुल मुल्क व लहुल हम्द, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए, हर तरह की तारीफ अल्लाह के लिए, तमाम तारीफों के लायक एक अल्लाह इज्जा वजल. अब वो अल्लाह, उसकी सिफ्त क्या है, यही व युमीत, जिंदगी कौन देता है, मारता कौन है, अल्लाह के अलावा कुल्लु मन अलैहा फान, सबने मर जाना है, बका किसके लिए है, अल्लाह के लिए. क्या ख्याल है, हम ये सबक हमें याद है या भूल गया, भूल गया. आपने सुना नहीं, अभी रबी अव्वल आने वाला है तो इश्तिहार छपेंगे, स्टीकर छपेंगे, सुना है हर आशिक के घर में तशरीफ लाते हो, हमारे घर में भी हो जाए चरागा या रसूल अल्लाह, ये नाते नहीं सुनी. अल्लाह के नबी जिंदा है, मौजूद है, हाजिर नाजिर है, हर जगह पे है, सब कुछ जानते हैं, मौत जिंदगी के इख्तियार आपके पास है, नबी तो नबी रह गए. कहते हैं पीर अब्दुल कादिर जेलानी की मुरीदनी का बच्चा मर गया, पीर साहब को जाकर शिकायत लगाई, पीर साहब वो बच्चा मर गया हमारा, तो कहा मर गया तो वक्त आया था, मर गया हम क्या कर सकते हैं. कहा फिर आपकी मुरीदनी बनने का फायदा क्या हुआ, पीर साहब ने उड़ारी लगाई, दरमियान में से जाकर थैला पकड़ लिया मलकुल मौत का, और कहने लगा वो मेरी मुरीदनी के बच्चे की एक रूह दे जाओ और बाकी को ले जाओ. कहा साहब तो पाबंद है अल्लाह की तरफ से, कैसे छोड़ सकते हैं. कहा मान जाओ एक दे जाओ. फरिश्ता ना माना, सारा थैला लेकर उल्टा कर दिया, सारे मुर्दे जिंदा हो. अभी मैं पाकिस्तान गया हुआ था, इसी हफ्ते को आया तो कसूर मुझे जाना हुआ, तो रायमंड शरीफ से होकर गुजरा और वहां से खुद किताब खरीद कर लाया, हमारे पास मौजूद है, जो भाई देखना चाहे उसको दरस के बाद दिखाई जा सकती है. प्रोफेसर नूर अहमद नूर, तबलीगी जमात मुल्तान के डिवीजन पूरी के अमीर हैं, उन्होंने किताब लिखी है कब्र के बाद, कब्र के बाद की जिंदगी और मौत के चंद मनासिर. पूरी किताब पढ़ने के काबिल है, सिर्फ एक चावल आपको देख कर, एक चावल दिखाकर आगे चलता हूं. कहते हैं ताहिर शाह, हेडिंग लगाई है, सुर्खी है ताहिर शाह साहब का मरकर दोबारा जिंदा होना. अच्छा जी ये मरकर जिंदा कैसे हुए. कहा मेरे पास आए इलाज के लिए आए, और मरने से पहले उनके मां बाप की रूहें हमारे उस कमरे में आई और कहने लगी चलो बेटा वक्त हो गया चले. कहा उसके बाद वो मर गया, हमने उसको गुसल दिया, नहलाया धोलाया कफनाया. उसकी लाश को लेकर जा रहे थे, अभी कब्रिस्तान नहीं पहुंचे थे कि वो जिंदा हो गया, चारपाई से नीचे उतरा और खुद चलकर हमारे साथ घर पहुंच गया. जब घर पहुंचा तो हमने पूछा साहब ये क्या हुआ, आप तो मर गए थे, आपको तो हमने कफन दिया, गुसल दिया, अस्तंजा करवाया, नहलाया. कहा साहब क्या बताएं, जब हमारी रूह पहले आसमान पर पहुंची मौलाना अहमद अली लाहौरी से मुलाकात हुई. वो कहने लगे तुम यहां क्या करने आए, अब पीछे जमात का काम कौन करेगा, तबलीगी जमात तो मर जाएगी बेचारी, तुम अकेले उस पूरी जमात को कंधा दिए हुए थे. वो मुझे पकड़कर मौलाना जिक्रिया के पास ले गए, मौलाना जिक्रिया मुझे पकड़कर मौलाना इलियास के पास ले गए, और ये मौलाना अहमद अली लाहौरी, जकरिया और इलियास तीनों मिलकर मुझे रसूलुल्लाह के पास ले गए और कहा अल्लाह के नबी ये ताहिर शाह साहब अकेले पाकिस्तान में तबलीग का काम कर रहे थे, जमात का काम कर रहे थे, अब ये मर गए यहां आ गए तो पीछे तो जमात बिखर जाएगी, बेड़ा गर्क हो जाएगा, तो कौन संभालेगा, और इसके साथ ही मेरी रूह को दोबारा वापस दुनिया में आने का हुक्म हो गया. ये अरफा का दिन आपको सबक सिखा रहा है, यही व युमीत, मौत देने वाला कौन, जिंदा करने वाला कौन, ना मौलवी इलियास, मौलवी ज़िक्रिया, अहमद अली लाहौरी और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किसी के हुक्म से जिंदगी नहीं मिला करती, जिंदा भी वो करता है और मौत भी. Thank you.
इधर तो मोहम्मद अलैहिस्सलाम की गोद है, बेटा इब्राहिम है, दम तोड़ रहा है, आपका लाडला लखते जिगर है, आप उस बेटे को देख रहे हैं और आंखों से आंसू गिर रहे। सहाबा कहते हैं अल्लाह के नबी आप भी रोते हैं? कहा ये तो रहमत के आंसू हैं, लेकिन हम जुबान से वही कहेंगे जिससे अल्लाह राजी होगा। उसको कब्र में रखते हैं और जुबान पुकार उठती है, इब्राहिम तेरी जुदाई ने हमारे दिल को गमगीन कर दिया है, लेकिन हम जुबान से वही कहेंगे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तुम तो कहते हो हमारे पीरों ने उनकी रूह को वापस लौटा दिया, लेकिन गौर तो करो यहां रसूलुल्लाह अपने बेटे की रूह को वापस क्यों ना लौटा सके। यही व यमीत, जिंदगी भी अल्लाह देता है, मौत भी अल्लाह देता है। वह हय्युन ला यमूत, और एक अल्लाह है, एक अल्लाह है, एक अल्लाह है जो हमेशा से है और हमेशा, उसके अलावा सबको मौत आनी है। कहते हैं ये बड़े गुस्ताख हैं, ये कहते हैं रसूलुल्लाह मर गए, रसूलुल्लाह को मरा हुआ कहना, मुर्दा कहना गुस्ताखी है, तो कुरान, कुरान के बारे में क्या कहोगे? कुरान तो खुद कहता है वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन कब्लिही रुसुल अफ इम्माता। अगर ये रसूल मर जाए या कत्ल कर दिए जाए, नबी को मरा हुआ कहना गुस्ताखी होती तो ये जुमला कुरान में ना आता। ये तो कुरान कह रहा है। आयशा सिद्दीका कहती है माचन नबी, मेरे नबी मरे मेरे घर में मेरी बारी वाले दिन, बारी भी मेरी थी, घर भी मेरा था, आपका सीना, आपका सर मुबारक मेरे सीने से लगा हुआ था। यही व यमीत वह हुआ हय्युन ला यमूत, हर किसी ने मरना है, अगर मौत किसी के लिए नहीं है, हमेशा की बका है, वह हुआ हय्युन ला यमूत, तो वो एक अल्लाह अज़्ज़ा वजल। बियदिहिल खैर, हर तरह की भलाई, हर तरह की खैर किसके हाथ में है? हकूमत जिसको दे जिससे छीन ले, ये इख्तियार किसका है? क्या ख्याल है किसका इख्तियार है? पक्की बात है किसी और का तो नहीं। वो पाकिस्तान वाले तो कहते हैं हमारे मानसेरे के अंदर एक बाबा है, बाबा धनक्के शाह, वो डंडे मारता है नवाज शरीफ को तो वो वजीर आजम बन जाता है, बेनजीर को मारता है तो वो बन जाती है। बियदिहिल खैर, हर तरह की भलाई किसके हाथ में है? ना किसी पीर के डंडों से हुकूमत मिल सकती है। हमारे यहां एक है तोते शाह, जिसका बच्चा नहीं बोलता उसको उस तोते शाह का नमक चटा देते हैं, बच्चा बोलने लग जाता है। किसी को बवासीर खत्म नहीं होती, वो इस्लामाबाद के बाबा जी के दरबार से अंगूठी लेकर पहन लेता है, उसको बवासीर खत्म हो जाती। और मालिक अरफा के मैदान में हज करने वाले हाजी को सबक सिखा रहा है, क्या? बियदिहिल खैर, शिफा, इज्जत, रोजी रोटी, जिल्लत, बीमारी, हर तरह की खैर किसके हाथ में है? एक अल्लाह के हाथ में। वहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, और वो अल्लाह है कैसा? हर चीज पे कादिर है। हर चीज पे कादिर कौन है? अहमद रजा खान बरेलवी अपनी किताब में लिखते हैं साडा अब्दुल कादिर कादिर है। उर्दू का शेर है जिसका पंजाबी वाले ने तर्जमा किया है कि हमारा अब्दुल कादिर कादिर है, और मालिक क्या कहता है? वाहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, हर बंदा मोहताज है, फकीर है। कितना फकीर है? खाना खा लो और अल्लाह कब्ज की बीमारी इसके ऊपर मुसल्लत कर दे तो इतना फकीर है कि अपने पेट की गंदगी को बाहर निकाल। वाहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, हर बंदा मोहताज और हर चीज पे कादिर सिर्फ एक अल्लाह। ये अरफा का सबक है, इसको याद रखिए। और आप अरफा वाले दिन वापस आए, सूरज आपको अरफा में गरूब हो गया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया सबसे अफजल अमल क्या है, तो अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया? अस्सलातु
अला वक्तिहा, सबसे बेहतरीन अमल नमाज को उसके वक्त पे अदा करना। क्या ख्याल है, मगरिब का सूरज अरफा में गुरूब हो जाता है, नमाज पढ़नी चाहिए ना? हाजी पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते? नहीं पढ़ते। सारा का सारा लश्कर अरफा से निकलता है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फरमा रहे हैं सबसे बेहतरीन काम यह है कि नमाज का वक्त हो जाए तो फौरन नमाज पढ़ो। तो ये अरफा आपको मुझे सबक क्या दे रहा है कि दीन वो है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह कह रहे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ठीक है, अल्लाह के नबी ने फरमाया बेहतरीन काम वक्त पे नमाज पढ़ना, लेकिन अरफा के दिन रसूलुल्लाह ने नमाज मगरिब की नमाज अरफा के मैदान में नहीं पढ़ी। अब यहां पर नमाज ना पढ़ना दीन है। नबी नमाज पढ़े तो पढ़ो, और अगर नबी अरफा में मगरिब की नमाज ना पढ़े तो ना पढ़ो। यहां से आप आए मुज़दलिफा में पहुंचे, मगरिब और ईशा आपने वहां पर इकट्ठी की एक अजान दो तकबीरों के साथ, और इसी तरह अरफा के अंदर भी आपने जोहर और असर इकट्ठी की एक अजान और दो तकबीरों के साथ। क्यों? ये सुन्नत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका तरीका कार यही है। अब हमारे लिए दीन क्या है? वमा आचाकुमुर रसूल फखुजू, जो रसूल दे दे वो ले लो। रात को नमाज पढ़ना, तहज्जुद पढ़ना अच्छा काम है ना, लेकिन अरफा के बारे में, मुज़दलिफा के बारे में क्या हुक्म है कि मगरिब ईशा पढ़ के फौरन सो जाओ? क्यों? क्योंकि रसूलुल्लाह सो गए थे, रसूलुल्लाह सो गए थे। जब नबी सो जाए तो सोना दीन है, और जब नबी जाकर नमाज पढ़े तो नमाज पढ़ना दीन है। इस्लाम पूरा का पूरा पाबंद है, बंद है किस में? قال الله وقال الرسول صلى الله عليه وسلم, मालिक ये फरमाता है और उसका प्रैक्टिकल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूं अदा फरमाते हैं। सुबह हुई, मशरे हराम पे आप खड़े हुए, और खड़े होके आपने वहां पर दुआ मांगी। ये मांगना इबादत है, क्यों? क्योंकि सुन्नत है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। हमारे यहां भी हज के एक एक अमल का मुकाबला होता है ना, जिस तरह मशरे हराम पे खड़े होकर हम दुआ मांगते हैं ना अल्लाह से, और लाहौर वाले से पूछो कहां जा रहे हो, कहा जी वो कई दिनों से बीमारी है टल नहीं रही, बाबा हजवेरी साहब की कब्र पे दुआ मांगने के लिए जा रहा। जिस कब्र को पुख्ता करने की इस्लाम में इजाजत नहीं, जिस पे मुजावर बनने की इस्लाम में इजाजत नहीं, जो मरकज है बुराई और बदमाशी का, दरबारों पे अफीम, दरबारों पे चर्स, दरबारों पे पाउडर, दरबारों पे जिना, दरबारों पे बच्चियों का अगवा होना है, ये सारी बदकारी कहां होती है? दरबारों पे होती है। ये मरकज तो बुराई का मरकज है, वहां पर आपकी दुआ कैसे कबूल होगी? दुआएं कबूल करवानी है तो अल्लाह की मस्जिदों में आकर अल्लाह के सामने गिड़गड़ा कर रोकर सवाल करो, मालिक दुआ कबूल कर लेगा। मशरे हराम पे दुआ की, आप वापिस आए। आपने ये 10 तारीख का दिन है, इस 10 तारीख को आपने कई काम करने हैं। पहले बड़े जमरे को कंकरियां मारनी है, कुर्बानी करनी है, बाल कटवाने हैं, तवाफे ज़ियारा करना है, तवाफे इफादा भी कहा जाता है वो करना है, और हज तमत्तु और किरान वाले ने सही भी करनी है। आपको ये कुर्बानी क्या सबक दे रही है? हज के अंदर आप जानवर ज़िबा कर रहे हैं, खून बहा रहे हैं, क्या सबक देती है कि ए अल्लाह के नाम पर बैतुल्लाह में ज़िबा करने वाले अब ये खून गैरुल्लाह के नाम पे ज़िबा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं लान अल्लाह, याद कीजिएगा इस हदीस को, लान अल्लाह मन ज़बहा लिग़ैरिल्लाह, जो अल्लाह अज़्ज़ा वजल के नाम के अलावा किसी और के नाम पे ज़िबा करता है उस पर अल्लाह की लानत बरसती है। आप हज पे गए, आपने बैतुल्लाह में अल्लाह के नाम पर कुर्बानी को ज़िबा किया, और वापिस आकर किसी बाबे के नाम पर 11वीं की सबील लगा दी, या मुहर्रम की सबील लगा दी, या सबीले हुसैन लगा दी, या
पीर लाल शहबाज कलंदर के दरबार पे गए और आप मुर्गा लेकर गए, पीर कुकड़ घेमते पुत्र डे, मुर्गा ले लो बेटा दे दो। वहां पर आपने मुर्गे की बकरे की जानवर की न्याज दी, दूध की न्याज दी। दूध बेचते हुए पानी डाल लेंगे लेकिन ग्यारहवीं वाले दूध में पानी, अल्लाह का डर नहीं है, अल्लाह का डर। अल्लाह अकबर। उमर इब्ने खत्ताब मदीने की गली में से गुजर रहे, एक घर में से आवाज आई, बुढ़िया कहती है बच्ची को, बेटा दूध में पानी मिला दो। वो कहती है अम्मा आपको नहीं पता उमर इब्ने खत्ताब ने पाबंदी लगाई है, मना कर दिया है। कहा रात का वक्त है, रात का वक्त है, अंधेरा है, उमर खत्ताब अपने घर में आराम से सो रहा होगा, तुम मिला दो अब कोई, उमर खत्ताब यहां बैठा हमें देख रहा है। तो वो मोमिना कहती है अम्मा अगर उमर इब्ने खत्ताब नहीं देख रहा तो उसका रब तो देख रहा है, अगर उमर इब्ने खत्ताब नहीं देख रहा तो उसका रब देख रहा है। दूध बेचते हुए उसमें पानी मिला देंगे लेकिन जब दूध बाबा जी के दरबार पे सबील के लिए जाएगा तो अब पानी, अल्लाह का डर नहीं है, मुर्दों का डर, अल्लाह से नहीं डरते। ओ जी मौली साहब आप तो बातें अजीब करते हैं, अगर हम दूध में आज ग्यारहवीं वाले दिन पानी मिलाएं या आज का दूध हम बेच दें तो पीर साहब हमारी भैंस मार देंगे। सुना या नहीं सुना? ये पीर ना हुआ भैंस मार फैक्ट्री हो गई, जो दूध नहीं देगा उसकी भैंस मार देगा। भाई ये मौत हयात तो अल्लाह के इख्तियार में है, किसी बाबे की इख्तियार में नहीं है। ये आपको सबक मिल रहा है कि आप अल्लाह के लिए हज में कुर्बानी कर रहे हैं, अब आप किसी पीर की कब्र पे ना मक्खी ना दिया ना फूल ना चादर ना बकरा ना मुर्गा ना तेल के दिए ना घी के चराग। क्यों? ये इबादत है किसकी? खालिस अल्लाह की। और जब आप गैरुल्लाह के लिए काम करोगे तो अल्लाह की इबादत में गैरों को, मैंने मक्खी का नाम लिया, क्यों लिया? क्योंकि हदीस रसूल में आता है दो शख्स एक कब्र के पास से, एक बुत के पास से गुजरे, उनका उरस था, उनकी ईद थी। उन्होंने कहा भाई हमारे तो ये रिवाज है यहां पर जो भी जाएगा कुछ ना कुछ देकर जाएगा बाबा जी के नाम पे। उन्होंने कहा हम तो मुसाफिर हैं, हमारे पल्ले तो कुछ भी नहीं। कहा मक्खी मार के दे दो। एक ने मक्खी मारी और कहा नजरे अल्लाह नियाज़े हुसैन, बीबी के नाम पे, बाबा के नाम पे, चादर के नाम पे हैं। उसको छोड़ दिया, जाने दिया। दूसरे से कहा तू भी मक्खी मार। कहा मक्खी मार कर भी दूंगा तो उसके नाम पे जिसने मक्खी को पैदा किया, किसी और के नाम पे मक्खी की नियाज भी। और करो दुकानदार भाई दुकान पे बैठे हैं, फकीर आकर कहता है नजरे अल्लाह नियाज हुसैन, और आप एक रुपया डाल के उसके कशकोल में डाल देते हैं, 70 साल की इबादतें बर्बाद हो जाती। आपने अल्लाह की इबादत में भले एक रुपया ही गैर अल्लाह के नाम पे दिया, आपने उसकी इबादत में गैर को शरीक ठहराया। ये आपके लिए सबक है ये कुर्बानी, कि इस कुर्बानी करते वक्त अहद कीजिए आज अल्लाह के नाम पे ज़िबाह कर रहा हूं तो अब किसी गैर के नाम पे ज़िबाह। वगरना मुशरिकीन मक्का यही किया करते थे। وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا। वो अपने जानवरों को, अपने बकरों को, अपने ऊंटों को, अपनी खजूरों को दो हिस्सों में बांटा करते थे और कहते ये अल्लाह नाम की, ये बाबा के नाम पे, ये हुबल के नाम पे, ये लात के नाम पे, ये उज्जा के नाम पे, ये मनात के नाम पे और ये अल्लाह के नाम पे। वो भी इस तरह किया करते थे। और अगर मैंने और आपने भी यही किया, बल्कि कई बदनसीब तो ऐसे हैं जो यहां मक्का शरीफ पहुंचकर फोन करते हैं पीछे, तबीयत बहुत खराब हो गई, जब से आया हूं बीमार हूं, जाओ हजवेरी साहब की कब्र पे चादर चढ़ाकर दुआ करो दाता हमारी बीमारी को दूर कर दे। वो जालिम तू आया कहां पर है, तू आया कहां पर है? वक्त का बादशाह बैतुल्लाह में आता है और एक फकीर को देखता है, वो रो रहा है। फकीर से मुराद जो हमारे जुबान का लफ्ज है, यानी वो मैले से कपड़े, खस्ता हाल, गरीबुल वतन। कहा मांग क्या मांगता है, क्यों रोता है? तो गौर करना, बवाहिर जिसकी हालत कमजोर थी माली तौर पे, वो उस वक्त के बादशाह को क्या कह रहा है? कहता है उसके घर में बैठकर तुझसे मांगू शर्म आती है, उसके घर में बैठकर
उसके घर में बैठकर तुझसे मांगू उससे शर्म आती है। वो पीछे होकर बैठ गया, कहा कोई बात नहीं। जब ये दुआ करके बाहर निकला, बैतुल्लाह से बाहर निकला, पीछे पीछे वो भी आ गया। कहा अच्छा वहां तो तुम कह रहे थे ना कि उसके घर में बैठकर तुझसे मांगू तो शर्म आती है, अब तो उसका घर नहीं है, अब तो बाहर आ गया, मांगो क्या मांगते हो। कहा क्या मांगू, आखरत का मांगू या दुनिया का मांगू। कहा आखरत का तो मैं भी अल्लाह के दर का मांगता हूं, मेरे पास तो कुछ नहीं, हाँ दुनिया के चार पैसे हैं, मांग क्या मांगता है। कहा भले आदमी, दुनिया तो मैंने दुनिया वाले के घर में बैठकर उससे नहीं मांगी, तुझसे क्या मांगू। ये आपको सबक दे रहा है कि आप सारा माल आपने खर्च करना है तो अल्लाह के नाम पे, अल्लाह के नाम के अलावा ना किसी की ग्यारहवीं दी जा सकती है, ना बीबी फातिमा की शान के दी जा सकती है, ना किसी कब्र पे चादर चढ़ सकती है, ना किसी कब्र पे दिया जल सकता है, ना किसी कब्र पे फूल डाले जा सकते हैं, ना किसी उर्स और मेले के लिए चंदा दिया जा सकता है। ये माल खर्च करना इबादत है और ये हक है सिर्फ एक अल्लाह अज़्ज़ा वजल का। आपने हज तो कर लिया, लेकिन इस हज के सबक को याद कीजिए। यह हज आपको और मुझे समझाता किया है कि इबादत का हर तरीका जो खालिस अल्लाह के लिए है, अब वो गैर के लिए अमल। और हमने इबादत के एक एक अमल को गैर के लिए खास कर लिया, अल्लाह के लिए भी करते हैं गैर के लिए। मिसाल दे के चलूं कैसे, अल्लाह अकबर, मीकात पर आकर हम एहराम बांधते हैं ना सफेद चादरों में, हर आदमी कोई काली चादर में तो नहीं जाता ना, मखसूस लिबास है। क्या ख्याल है हमारे पीरों के उर्सों के दरबार पे जाने के लिए मखसूस लिबास नहीं है, सबस चोला पहनकर नहीं जाते, सबस चोले पहनकर जाते हैं या नहीं जाते। हज के लिए सफेद एहराम है तो दरबार के लिए सबस चोला है। अच्छा हज जब मर्जी कर ले, क्या ख्याल है, रमजान में हज हो जाएगा, शवाल में हो जाएगा, मुहर्रम में आजकल रश ज्यादा है तो क्या ख्याल है, मुहर्रम में जाकर हज कर ले। हज के लिए मखसूस महीना है और मखसूस दिन है, तो क्या ख्याल है हमारे पीरों की कब्रों के उर्सों के लिए मखसूस दिन नहीं है। कैलेंडर छपे हुए, जंतरियां छपी हुई, आज फलां का उर्स, आज दुड़की शाह का, आज लसूड़ी शाह का, आज पसूड़ी शाह का, आज खोते शाह का, आज बटेरे शाह का, आज घोड़े शाह का, आज तीतर शाह का, आज कामा वाली सरकार का, आज पीर एट शाह का, आज पीर चुप शाह का। 360 दिन है, 360 उर्स है, बंदा जाए कहां का। हज के लिए मखसूस दिन है तो कब्रों की ज्यारतों के लिए मखसूस दिन है। हज के लिए मखसूस जुमले हैं ना, जुबान से हम कहते हैं लबैक अल्लाहुम्मा लबैक, तो बुजुर्गों की कब्रों की ज्यारतों के लिए भी मखसूस जुमले हैं। अगर इस्लामाबाद जा रहे हैं तो फिर क्या कहेंगे, बरी बरी सरकार, बरी मेरी खोटी किस्मत कर दे हरी। और अगर अजमेर जा रहे हैं तो फिर क्या कहेंगे, ख्वाजा न देगा तो फिर कौन देगा। और अगर लाहौर जा रहे हैं, आए हैं मंगते तेरे दर पे दाता, आए हैं तेरे दर पे तो कुछ लेकर जाएंगे। जिस तरह अल्लाह के घर के लिए तलबिया है, मखसूस जुमले हैं, हमने हर कब्र के लिए मखसूस जुमला बना रखा। इधर आते हैं बैतुल्लाह के चक्कर लगाए जाते हैं, तवाफ होता है तो हमने अपने पीरों की कब्रों का तवाफ है। बैतुल्लाह में हजरे अस्वद को चूमते हैं तो पीरों की कब्रों की दहलीज और पत्थरों को चूमते हैं। बैतुल्लाह का गिलाफ है तो पीरों की कब्रों का गिलाफ है। बैतुल्लाह में जमजम का तबर्रुक है तो पीरों की कब्रों को नवाज शरीफ हजमेरी की कब्र को 5 मन अरके गुलाब से गुसल देता है। अगर यहां अल्लाह के घर का गुसल है तो वहां पीर की कब्र का गुसल है। यहां सफा मरवा की सही है तो वहां बाबे की कब्र से लेकर बाबे की बैठक तक भी दौड़ लगाई जाती है। यहां अल्लाह नाम पे कुर्बानी होती है, वहां बाबे के उर्स के नाम पे, पीर के नाम पे सबील भी लगती है, कुर्बानी भी होती है। हज का हर वो काम जो खालिस अल्लाह की इबादत थी, आज इस उम्मत इस्लाम ने, इस उम्मत ने इस्लाम का नाम लेकर, मोहब्बत का नाम लेकर, औलिया के प्यार का नाम लेकर, हर वो अमल जो खालिस अल्लाह की इबादत थी, आज वो कब्र वालों की इबादत के तौर पे करना शुरू कर दिया। अल्लाह से डर जाइए, अल्लाह की तौहीद को समझिए। मेरी बातें बड़ी कड़वी, कई भाइयों को गुस्सा आया होगा, लेकिन याद करो, शुगर के मरीज को चीनी खिलाओगे तो जल्दी मरेगा, और नीम की कड़ी में गोली दोगे तो अल्लाह से उम्मीद है उसको शिफा हो जाएगी। जो जहां लगा है ठीक लगा है, ये राग मैं भी अलापना शुरू कर दूं, जो ठीक है ये इसे भी कुछ ना कहो, उसको भी कुछ ना कहो,
तो फिर बर्बादी हमारे ऊपर मुसल्लत हो जाएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तुम अमर बिल मारूफ करो, नेकी का हुक्म दो, बुराई से रोको। अगर तुम इस काम के करने से रुक जाओगे तो फिर अल्लाह का अज़ाब तुम्हारे ऊपर आएगा। तुम दुआएं मांगा करोगे, अल्लाह तुम्हारी दुआओं को सुनेगा नहीं, कबूल नहीं करेगा। इसलिए मुसलमान, इस दीन की तबलीग किसी एक मौलवी साहब का काम नहीं। रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया, बल्लेहु अन्नी वलो आया। आपको एक मसला समझ आ गया, कुरान की एक आयत समझ आ गई, उसको लीजिए और फिर उस दावत को लेकर एक एक जगह पर जहां तक आपकी आवाज पहुंचती है उसको ले जाइए, उस दावत को पहुंचाइए। याद रखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली को खैबर के मौके पर कहा था, अली अगर तुम्हारी दावत से, तुम्हारी मेहनत से एक आदमी तौहीद के रास्ते पर आ गया, ईमान और इस्लाम को कबूल कर लिया, तुम्हारे लिए सूरख ऊंटों से ज्यादा कीमती है। ये बात सिर्फ हजरत अली तक खत्म नहीं होगी, ये बात आपके लिए और मेरे लिए भी है। अगर आपकी मेहनत से किसी एक आदमी ने कब्र पे सजदा करने की बजाय उससे तोबा करके खालिस अल्लाह के सामने झुक गया, खालिस अल्लाह की तौहीद को मान लिया, तो हो सकता है यही एक आदमी قیامت کے دن یہی نیکی آپ کی اور میرے جنت میں جانے کا سبب بن جائے۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہو هو الغفور الرحیم۔